बस आज इधर पर काम करने आया है। देखिए वो सब लगा रहा है ये हमारा मुजम्मल भाई। अभी लाइन चला गया इसलिए काम नहीं कर रहा है। ये हमारा सज्जन भाई देखिए पूरा बैठा बैठा हुआ है। तो भी काम चल रहा है देखिए और पेंट हो रहा है और गोरोफिल बोलता है इसको गोरोफिल। देखिए कितना बड़ा फील्ड है। वो बास्केटबॉल खेलेगा इसमें इसलिए बना रहा है। तो दो पड़ा हुआ है वो इसमें लगाया गया लाइट का। देखिए